अफरोज ताज। चैपल हिल, नॉर्थ कैरोलिना, अमेरिका निवासी अफरोज ताज का बचपन आगरा, मथुरा और वृंदावन के आसपास एक छोटे से शहर कासगंज में बीता। ये इलाका ढोलों, रसियों, लांगुरियों, गीतों, आल्हा उदलों, कव्वालियों और 12 मासियों तथा सावन के गीतों का इलाका है। अफरोज ताज के गीतों, दोहों और गजलों में उस दर्द की तलाश है जिससे इनका परिचय बचपन के माहौल में हुआ। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से पीएचडी के बाद मिशिगन विश्वविद्यालय के एशियन लैंग्वेजेस एंड कल्चरल विभाग में लेक्चरर बनकर आए। विभोम स्वर, हिंदी चेतना और नवनीत के अतिरिक्त कई अंतर्राष्ट्रीय पत्रिकाओं में लेख, कहानियां प्रकाशित। विमर्श, नक्काशीदार कैबिनेट, संपादक पंकज सुबीर, प्रवासी साहित्यकार सुधा ओम ढिंगरा, संपादक डॉक्टर शगुफ्ता नियाज, पुस्तकों में साहित्यिक सहयोग। मार्टिन लूथर किंग जूनियर अनसंग हीरो अवार्ड, यूएनसी, यूएसए। उर्दू अनमोल रत्न सम्मान, ऑल इंडिया मास कम्युनिकेशनल सोसाइटी फॉर पीस, हैदराबाद, तेलंगाना, भारत। संप्रति एसोसिएट प्रोफेसर, यूएनसी, चैपल हिल, नॉर्थ कैरोलिना, यूएसए। क्रिएटर ऑफ अ डोर इनटू हिंदी। दोहे। जीत मिली घुड़दौड़ में, किसे मिला उल्लास। मालिक को तो माल मिला, घोड़े को बस घास। क्रोध भड़कात है, प्रेम क्रोध का अंत। अगन जलन जल डाल दे, ठंडक पड़े तुरंत। ऋण सारे संसार के यहीं चुका के जाए। धरती उपजो खाए तू, तुझको धरती खाए। बांसुरिया के भाग पर अचरज करता क्यों। मन में छेद छिदाए तब लगी शाम के मुंह। राखो धागा जोरी के संस्कार के संग। धागा ही जब ना जुड़े, कैसे उड़े पतंग। गंगा उल्टी राम की, कह दूं सांची बात। मुर्दों को है ताजमहल, जिंदों को फुटपाथ। अब क्या चला है पहुंचने, तू निर्धन के नीर। बना बादशाह एक तू, लाखों बने फकीर। सोने की अभिलाष में प्रीतम फिरत जहान। मुझ मूरत को देखता, मैं सोने की खान। तोता मैना डार पर अचरज करते बात। जन मूरख धन लूट के, जावत खाली हाथ। चंदा छाया देखकर जल में जाल बिछाए। भोली मछली फांस दी, चांद वहीं मुस्काए। चिट्टों के स्वभाव में अगर वफा हो जाए, आज जख्म के वास्ते नमक दवा हो जाए। सीख इख से सीख ले, दिख पे न जा यार। लाठी के आकार में छुपी है रस की धार। उस गोरी का रूप है जैसे हिंदुस्तान। उर्दू सी वो कामिनी, हिंदी सी मुस्कान। समय हाथ न आएगा, फोटो जितने खींच। जोबन फंस के रह गया, शीशे चौखट बीच। दिल का जीवन देखिए, धक धक ही में जाए। हर पल पाखी पिंजरा, उड़ने को टकराए। मस्जिद बसा खुदाए तो, मंदिर बसे हैं राम। मेरे मन की कोठड़ी, दोनों ही के धाम। वेश केश यह काजरा, ये बिंदिया ये रूप। अपने कल को देख ले, सांझ बने जब धूप। बात गरम हो जाए तो छोड़ो वहीं विवाद। कढ़ी को रख के खाइए, उसका अलग स्वाद। औरत को सम्मान दो, नेताजी का बयान।
घर घर में करवाओ जी चूल्हों का निर्माण। कहूं उसे ही प्रेम मैं, कहूं उसे स्नेह, छू जाए जो आत्मा बिना छुए ही देह। काम से तेरा नाम है, बच्चों से क्या नाम, तुलसी की पहचान है रामचरित का काम। पंछी बैठा पिंजरा, मन ही मन में शाद, सारी दुनिया जेल में, मैं ही एक आजाद। जीवन गले लगाए के मौत से भागा जाए, मूर्ख जीवन मार्ग ही मौत के दर पे लाए। शतरंजी की चाल में कर जा ऐसा काम, प्यादा ज्यादा मोल हो राजा करे सलाम। याद करो भगवान को पंडित के संवाद, भूला नहीं मैं एक पल, कैसे करूं मैं याद। वृंदावन बस नाम है, वन का अजब है हाल, घर घर गैया पूछती कहां गए गोपाल। राधा मीरा भाग पे रह गई दोनों दंग, छोरी नित्य कुम्हार की भरे किशन में रंग। देख रसोई आज की रोया ताज फकीर, आंच लगा के सांच में झूठ पकाए खीर। गिर जाए दीवार वो जिसमें पड़े दरार, दिल में पड़े दरार तो बन जाए दीवार। मुल्ला खड़ा आजान में सुबह सुबह चिल्लात, अपने कान बचाए लिए कान पे धर के हाथ। एक बीमारी फैल के सिद्ध कर गई तर्क, लाख अलग ये देश हो फिर भी है संपर्क। सांस रुकी जब ताज की रोया आंसू लाख, साख रखी न सांस की मरा तो राखी राख। बामन ज्ञानी मौलवी सैयद छूत अछूत, मां तेरे परिवार के सारे पूत सपूत। इसे कहें व्यापार हम, इसे कहें हम ज्ञान, बुरकों की दुकान पर मेकअप का सामान। गजल 1। धीरे धीरे हर तकल्लुफ आपका जाता रहा, अब हमारे दरमियां से शुक्रिया जाता रहा। गजल 1। धीरे धीरे हर तकल्लुफ आपका जाता रहा, अब हमारे दरमियां से शुक्रिया जाता रहा। क्या किया मैंने, अरे काजी को राजी कर लिया, आपसे छुप छुप के मिलने का मजा जाता रहा। पड़ गया शेखो ब्रह्मन की बहस के दरमियां, जिंदगी में जो भी था लिखा पढ़ा जाता रहा। आ गए हम कौन सी मंजिल पे राहे इश्क से, तेरे मेरे बीच से खौफे खुदा जाता रहा। टूटने के बाद भी गुल में रही खुशबू वही, न गई उल्फत मेरी गोसर मेरा जाता रहा। आईनों के दरमियां कैसे खड़े हो यूं मियां, क्या कोई गेसू तुम्हारी उम्र का जाता रहा। मिस्ल ए माही जाल में मैं फड़फड़ाता रह गया, खिड़कियों से घर मेरा बहता हुआ जाता रहा। जिंदगी मांगे की थी उसका भला क्या गम करें, खाक डालें छोड़िए ऐसा भी क्या जाता रहा।
आने जाने में तेरे अटकी रही ये जिंदगी, सांस की तरह जो तू आता रहा जाता रहा। चांद तो जमुना किनारे रास्ता तकता रहा, ताज चिमनी के धुएं में डूबता जाता रहा। धीरे धीरे हर तकल्लुफ आपका जाता रहा। अब हमारे दरमियां से शुक्रिया जाता रहा। गजल 2। कुफ्र करके कभी दुआ करके, कुफ्र करके कभी दुआ करके, इश्क छूटा खुदा खुदा करके। आए अब खोलने वो दरवाजा, जब सवाली गया सदा करके। ईद का जश्न है रकीबों में, बहुत पछताए हम जफा करके। सांप शीशे पे चल नहीं सकता, दिल को रखो जो आईना करके। मुझसे बोले लो देख लो खुद को, मेरी आंखों को आईना करके। जाते जाते कहा खुदा हाफिज, चल दिए हमको गैर का करके। तौबा करता या जाम पी जाता, खुश हूं मैं काम दूसरा करके। मैंने लाखों रकीब कर डाले, एक पत्थर को बस खुदा करके। जिंदगी की दुआएं देता है, क्या मिलेगा तुझे बुरा करके। हर तरफ खुशबुएं हैं गुलशन की, रख दिया घर का तूने क्या करके। कुफ्र करके कभी दुआ करके, इश्क छूटा खुदा खुदा करके। गजल 3। तसव्वुर में वो नौबत आ गई है, तेरी तस्वीर भी शर्मा गई है। न पकड़ो जीतने वाले की खामी, ये खामी ही उसे जितवा गई है। ये खुश फहमी मेरी आईना बनके, मेरे मुंह पर मुझे झुठला गई है। अजब सच्चाई से गुजरी है तितली, कि सच्चे फूल भी झुठला गई है। जमी के कान भी होते हैं जानो, जो तू पायल पहन के आ गई है। मका वाले की ये खस्ता जमीरी, मका की पुख्तगी बतला गई है। निकलना चांद का बेकार निकला, वो चिलमन से निकलकर आ गई है। जमीन पर देखिए कितनी लकीरें, ये क्या बच्चों के हाथों आ गई है। बहुत हैरान है सूरज की गर्मी, कली तो चांद से कुम्हला गई है। कराए ताज क्यों इस्लाह किसी से, गजल महफिल पे यूं ही छा गई है। तसव्वुर में वो नौबत आ गई है, तेरी तस्वीर भी शर्मा गई है। गजल 4। कम से कम इतना तो गम भरपूर होना चाहिए, दिल के एक एक जख्म को नासूर होना चाहिए। 2 कदम पे मिल गई मंजिल तो उसका क्या मजा, रास्ते पुरखार मंजिल दूर होना चाहिए। आप तो देखें हमें और हम न देखें आपको, ऐसे चिलमन क्यों हमें मंजूर होना चाहिए। अपना तख्त तो ताज सब बेनूर है तो क्या हुआ,
आपकी झोली में कोहे नूर होना चाहिए। उनकी जिद मानी है हमने, पारसाई छोड़ दी। अब ये जिद है कि ये जिद मशहूर होना चाहिए। जिनके जितने ताज हैं उतने ही वो महताज हैं। इस शहंशाही पे क्या मगरूर होना चाहिए। कम से कम इतना तो गम भरपूर होना चाहिए। दिल के एक एक जख्म को नासूर होना चाहिए। गजल 5। ये सुना है आज तू भी चैन से सोया नहीं। मैं समझता था खुदा तेरा ही है, मेरा नहीं। जानते हो दिल हमारा क्यों कहीं लगता नहीं। जब से टूटा है बेचारा हाथ से छूटा नहीं। सरहदों के उस तरफ लगता है वो पछताएंगे। हम इधर भी चैन से सो पाएंगे, लगता नहीं। फिर ये सावन के नदी नाले उभर कर आ गए। घाव रोने से उभरता है, अजी भरता नहीं। इस मोहल्ले की ये सारी खिड़कियां क्यों बंद हैं? क्या यहां कूचे में कोई मन चला लड़का नहीं? खुदकुशी हमने नहीं की, इस वजह से छोड़ दी। सबने ही रोका मगर एक आपने रोका नहीं। एक गजल उस पर लिखी, वो बारहा सुनता रहा। वाह वाह करता रहा, मतलब मगर समझा नहीं। ले गई तितली उड़ा के फूल की रंगीनियां। फूल भी क्या तमन्ना थी, फूल की भी क्या तमन्ना थी, कभी पूछा नहीं। ये सुना है आज तू भी चैन से सोया नहीं। मैं समझता था खुदा तेरा ही है, मेरा नहीं। रेखा भाटिया दुबई में रहने के बाद वर्तमान में शार्लट, नॉर्थ कैरोलिना, अमेरिका निवासी इंदौर, मध्य प्रदेश में जन्मी रेखा भाटिया देवी अहिल्या विश्वविद्यालय से गणित विज्ञान में स्नातक और समाज शास्त्र में स्नातकोत्तर है। कई लेख, कविताएं, लघु कहानियां, समीक्षाएं, वेब दुनिया, विभोम स्वर, गर्भनाल, हिंदी चेतना, प्रवासी भारतीय, डकोर, सेतु, अनुसंधान पत्रिका, पुष्पगंधा, माही संदेश और साहित्य कुंज पत्रिका में प्रकाशित हो चुकी है। प्रथम कविता संग्रह सरहदों के पार दरख्तों के साये में शिवना प्रकाशन द्वारा प्रकाशित। रेखा जी का विमर्श नक्काशीदार कैबिनेट, विमर्श जिन्हें जुर्मे इश्क पे नाज था, अनुसंधान प्रवासी साहित्य जोहानबर्ग, प्रवासी साहित्यकार सुधा ओम ढिंगरा पुस्तकों में रचनात्मक सहयोग है। साहित्यिक, सांस्कृतिक, सामाजिक संघ प्रणवाक्षर द्वारा श्रेष्ठ रचनाकार 2021 में सम्मानित। लेखन के अलावा चित्रकला, नृत्य और भारतीय समुदाय के सांस्कृतिक कार्यक्रमों में सक्रिय भागीदारी। कई नृत्य कार्यक्रमों की सफल प्रस्तुति। रेखा जी के हिंदी में अनेक रेडियो कार्यक्रम प्रसारित हो चुके हैं। संप्रति स्कूल में अध्यापिका और कथक डांसर। भाव मेरे तीक्ष्ण, भाव मेरे सूक्ष्म, भाव मेरा स्थूल भी, भाव मेरा प्रेम, भाव मेरी विरह, भाव मेरा परमार्थ है। भाव मेरे दुनियादारी, भाव मेरे स्वप्निल, भाव मेरा बल है। भाव मुझे मस्त करते, भाव मुझे पस्त करते। भाव मेरे सुख दुख, भाव मेरा प्रतिकार। भावों से करूं मैं उद्गार, भाव मेरे मित्र, भाव मेरे दर्शक, भाव बनते मार्गदर्शक। भावों में ही ढूंढूं मैं हंसी और मुस्कान। भाव मुझे मस्त करते, भाव मुझे पस्त करते।
भाव मेरे अनुराग की धुन, भाव मेरी आसक्ति, भाव मेरी अभिव्यक्ति, भाव मेरी अनुभूति, भाव मेरे अनुभवों की संजीवनी बूटी, भाव मेरी बीमारी, भाव मेरा उपचार, भाव मुझे मस्त करते, भाव मुझे पस्त करते। भावों से करती हूं मैं कविता, भावों से अधिकारों की रक्षा, भावों से करती मैं सभी का सम्मान, भावों से करती मैं मेरे अस्तित्व की पहचान, भावों से ममता, भावों से दुलार, भाव मुझे मस्त करते, भाव मुझे पस्त करते। भावों में शब्दों का भेद, भावों में सृष्टि का भेद, भावों में भक्ति, भावों में शक्ति, भावों से ही करती मैं उसकी आराधना, भावों से समझती मैं सूर्य, चंद्र, ग्रह, नक्षत्र। भाव मुझे मस्त करते, भाव मुझे पस्त करते। भावों में प्रकृति, भावों में ऋतुएं, भावों में पहाड़, नदियां, झिमिरता सावन, झूमती बहारें, पंछी, जीव जंतु, भावों के उपवन में शब्दों की सुगंध। भाव मेरा भ्रम है, भाव मेरे रिश्ते, भाव में है ब्रह्म। भाव मुझे मस्त करते, भाव मुझे पस्त करते। भाव मैं बन जाऊं, बहने लगूं तुम्हारे भीतर। भावों में सार है, भावों में अनंत विलीन। बह जाऊं गंगा और जीवन धाम हो सफल मेरा। कहीं वर्षा, कहीं धुंध, कहीं धूप, कहीं छांव, कहीं तूफान, कहीं शीतल हवा का झोंका। भाव मुझे मस्त करते, भाव मुझे पस्त करते। बन भाव मैं गूंज जाऊं वातावरण में, पुष्प भावों का बन जाऊं और महके सुगंध प्रीत की, अमन की, चैन की, सौहार्द की। फिर भाव पंछी में भर उड़ान पार कर जाऊं, सात समंदर, सरहदें और बैठ दरख्तों डाल। गाती रहूं एक ही गीत, अब न हो युद्ध, न हो हिंसा, न हो बंटवारा, न अन्याय, न हो मासूमों की हत्या। भाव मेरी करुणा, भाव मेरा क्रंदन, भाव मेरे अक्षुण्ण बने मानवता की आवाज। मैं ही जाऊं तर्पण आत्मत्राण भावों के लिए। मैं करती एहसास एक प्रकाश पुंज मेरे भावों में। स्वयं बजने लगती है मन वीणा, मैं सुनती हूं झंकार। भाव मुझे मस्त करते, भाव मुझे पस्त करते। बावरा मन मौसम। आज सूरज की धूप बदली छांव में, चांद भी चुरा लिया गया गगन से। बादलों तुम अपना उल्लास मनाओ, कुदरत में भिगोकर दिन और रातों को। हवा मस्ती में वेग भरो चमन में, रसिकता में शिशिर की डूब कर। क्या भूल गई अपनी कामुक चाल, बादल उल्लास में बिजुरी दमकाएंगे। सूरज छिपा श्यामल बादलों के पीछे, वशीभूत हो सतरंगी मेघ धनुष से। मेघ धनुष की खूबसूरती माया जाल, टंगा है आकाश फलक पर कोई चित्रकारी। उघाड़ पेड़ यौवन को आतुर देते आमंत्रण, परिंदों के संगीत में नाचे मन का मोर। बिन फूल फल पेड़ सम्मोह में उलझाते, आओ पंछियों समझो पेड़ों की मनोदशा। कुहासा हुआ परिमंडल इस व्यथा में, सफेद घूंघट में छिपाए बुढ़ापा। वर्षा की चित्तवृत्ति कुछ और, हिमकणों का कंबल बुनने लगी। माघ ने विदाई में खूब अश्रु बहाए, फागुन माह भीगा उसकी वेदना में। बावरा मौसम, बावरा मन फाल्गुनी का, रूठ कर बिसरा चांदनी हिम का कंबल ओढ़े है। रिश्ते छूट जाते घाटों पर। प्रकृत जीवन में रिश्ते अब ठहरे हुए रिश्ते नहीं, छूट जाते हैं घाटों पर बहती मोह की नदी से। जब कसकर जकड़ा था रिश्तों की बेड़ियों में मन को, मृग मन किसी और जगह दमन से चाहता था मुक्ति। खींच कर रखा प्यार की धूप में, खिले रिश्ते पत्तों से महके।
मौसम में फूल खिल आए, मौसम बदला, सूखे रिश्ते पत्ते गिरे। एक घर बनाया धीरज से, डाल सौहार्द जीवन भर का। मजबूत घर में ठहर बड़े हुए रिश्ते, दरारें पड़ते छोड़ गए पुराना घर। चक्की में दाल पिसा कई बार, भूख मिटानी थी साथ पाने की। अकेले मन से, अकेलेपन से मन कमजोर था, रिश्तों संग अस्तित्व पिसा गया। मीठे लगते थे कभी रिश्ते, मन की पीड़ा हर लेते थे। जन्मों का तीर्थ करा देते, अंत राख छूटती वक्त के समंदर में। सोचा मन को सन्यासी कर लें, माटी तन में जान मोह फूंकता। ध्यान लगाकर खोलते हैं गांठें, रिश्ते बंधे मोह से, मोह रिश्तों से। जब छोड़ दिया वक्त के समंदर में, कभी टकराते हैं लहरें बन, कभी ठहर जाते टापू द्वीपों पर। सातों समंदरों में घूमते रहते हैं, रिश्ते छूट जाते घाटों पर, रिश्ते छूट जाते घाटों पर। बादल कभी मरता कहां है, हवा मिली पानी से, पूछा उसका हाल। आज मिलकर बादल बनाते हैं, कुछ मीठे कुछ खारे। बादल उड़ चले गगन में, मिले खुशगवार धूप से। चलते हैं पर्वतों के आंचल में, वादियों में झीलों की, हंसों की फुलवारी में। फुलवारी में मचलते बादल इठलाते, कुछ श्वेत कुछ अश्वेत रंग रूप में। बढ़ चले मैदानों में, खेत खलिहानों में, छूटा पीछे एक अश्वेत बादल भटका। भटक पहुंचा इंसानी बस्ती में। बस्ती प्यासी थी उजड़ी हुई, करुणा में बादल बरस पड़ा। नदी नालों झरनों में वो बह निकला, तृप्त प्यास बुझाता रंगों में बहता। चाय कॉफी पकवानों में घुलता, शरबतों मैखानों में, शादी समारोह में शामिल कर लिया उसे सभी ने जीवन में। सेवा वो करता रहा दिन रात, मूल्य भूला उसका सभी ने दोहन किया। प्रदूषित कर मैला सम, अश्वेत बादल कहीं रोक लिए जाएंगे। बंजर जमीन पर जीवन अमृत बरसाने। काश मैं हूं पतंग उस प्यार की, जिसकी डोर तुम बन न सके। न तुम में वो मजबूती थी, न लंबाई थी, न काट थी। मैं तुमसे बंध पाती और तुम थाम कर मुझे मजबूती से उड़ा पाते तुम्हारे आकाश में ऊंचा। उस ऊंचाई पर जिस पर मेरे सम्मान को कोई ठेस पहुंचता, तब तुम काट देते हर पतंग अपमान की, काट देते हर पतंग अन्याय की, काट कमजोर डोर कृत्रिम रिश्तों की। मैं बंध तुमसे उड़ती रहती ऊंचा, तुम्हारे आकाश में दिन रात। लेकिन तुम वो डोर नहीं थे। आज मैं उड़ रही हूं बंधी दूसरी डोर से, और अफसोस तुम उस डोर को काटने में उलझ गए हो खुद में ही। इतनी सी बात है, मैं निर्दोष हूं आज भी उतनी जितनी कल थी। फर्क सिर्फ इतना है, आज मेरे लबों पर आग है, कल मेरे चूल्हे में आग थी। कल ये आग चूल्हे से मेरे दिल में लगती,
आज लबों से जमाने के दिल में लगी है। कल इसी आग से पेट भरता था जमाने का, आज इसी आग से जमाना रह जाता भूखा। कल भी मैं गुजरी थी अग्नि परीक्षा से, आज भी गुजर रही हूं। फर्क सिर्फ इतना है, जमाने को जलता देख मैं भी जल रही हूं। निर्दोष मैं आज भी वो शब्द ढूंढ रही हूं अब तक, जिनमें कर सकूं प्रतिपादन और बुझा सकूं इस आग को जो जला रही है मुझे भी तुम्हें भी। मैं निर्दोष हूं उस हवा सी जो बह रही, तभी चिंगारी ने आग पकड़ी। दोष दिया जाता हवा को, वो बह रही। कुसुम नैपसिक, डरहम, नॉर्थ कैरोलिना, अमेरिका निवासी, उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में जन्मी, लेकिन जीवन का बड़ा हिस्सा दिल्ली में बिताया। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से हिंदी साहित्य में पीएचडी, हिंदी शिक्षण के क्षेत्र में नवीन प्रयोग करने में गहरी दिलचस्पी, ज्यादातर लेख हिंदी शिक्षण पर ही प्रकाशित, हिंदी कहानी और कविता लिखने का नया नया शौक। हाल ही में विदेशी छात्रों के लिए हिंदी की पाठ्यपुस्तक अमेरिका से प्रकाशित, संप्रति ड्यूक विश्वविद्यालय में हिंदी प्रवक्ता। जब मिलोगे तुम, सोचा था जब मिलोगे तुम तो होगी कुछ बुझी बुझी सी शाम। सूरजमुखी के फूलों की कत्थई परछाइयां पड़ रही होंगी जमीन पे। टूटे प्रेम की चटक से मुंह का स्वाद किरकिरा सा होगा, मन में कुछ उमड़ रहा होगा। शब्द होठों में ही सिमटकर जमे बर्फ से ठंडे हो जाएंगे। चल रहा होगा किसी ग्वाले की साइकिल पर गाना, तेरी दुनिया से होके मजबूर चला। उसकी डोलचियों की खड़खड़ाहट कानों को कुछ खटकेंगी। तुम देखोगे तो भी ना पहचानने का अभिनय सा करोगे, फिर दूर तक पलट पलट कर देखोगे, लेकिन ऐसा कुछ भी ना हुआ। जब तुम मिले बारिश के बाद, मौसम था खिला खिला, पारिजात के फूलों की खुशबू घुली हुई थी फिजा में। दो बच्चों का हाथ थामे चल रहे थे बतियाते हुए, तुम्हारे चेहरे पर उम्र की लकीरें पड़ गई थीं। अलबत्ता मुझे देखते ही रुक गए तुम्हारे बढ़ते कदम, और पुकारा तुमने मेरा नाम चहकते हुए, जैसे 20 साल नहीं 20 दिन पहले ही मिले हो हम। कुत्ते और मालिक, पड़ोसियों के दो कुत्ते, एक मिस्टर रिचमंड का कुत्ता, दूसरी मिस ब्राउन की कुतिया। दोनों घूमते तो रास्ते में मिल जाते, कदम वहीं ठिठक जाते। जंजीरों से बंधे दोनों कुछ देर एक दूसरे से प्रेम करते। कुतिया लजाती नीचे देखती, कुत्ता उस पर रौब जमाता। मिस ब्राउन और मिस्टर रिचमंड भी कुछ गपशप लड़ाते, लगता मानो हम साथ साथ हैं का सीन हो। बहुत मजेदार था देखना मालिक और कुत्तों की मोहब्बत। मिस्टर रिचमंड कहते, कम टू द डैडी। कुत्ता एक आज्ञाकारी बालक की भांति आ जाता, पूंछ हिलाता और मालिक का मुंह चाटता। मालिक उसकी गर्दन सहलाते। एक दिन मैंने बस जिज्ञासावश पूछ लिया मिस ब्राउन से, आपकी कुतिया इतनी छोटी, उसके पिल्ले हुए मिस्टर रिचमंड के कुत्ते से तो कैसे दिखेंगे? वो बेतहाशा हंस दी, बोली मैं खुद भी खाती हूँ, इसको भी देती हूँ गर्भ निरोधक गोलियां। मिस्टर रिचमंड ने भी सगर्व जोड़ा, मेरे कुत्ते की तो नसबंदी कब की हो गई, अब जहां चाहे वहां मुंह मारे। मैंने ध्यान से देखा, कुत्ते के मालिक बिल्कुल कुत्ते जैसे लगते हैं। एक औरत, एक आदमी। स्याह बादल के आंचल में टंग गए थे कुछ सितारे। हवा के मध्यम झोंकों में वीरान पड़ी सड़क भी कुछ सहमी अलसाई पड़ी थी। पत्ते भी कुछ चुप चुप से थे। तभी तेल के कारखाने से तीर सी निकली एक औरत, ओवर टाइम करके फिसलते टेरिकॉट के दुपट्टे को सिर पर बार बार टिकाते हुए
चेहरे पर उसके भय की लपटें बराबर उठ जाती थीं। मजबूती से पकड़े हुए घिसे मोबाइल को वो बार बार देखती, जिस पर बज चुके थे 10:30। आंख मूंद कर न जाने क्या बुदबुदाती वो, फिर तेज कदमों से चल पड़ती। उस सुनसान सड़क पर गली से निकलकर जुड़ गया एक आदमी। खाने का डिब्बा लटकाए कंधे पर जा रहा था वो सुस्त कदमों से रात की ड्यूटी पर बेधड़क। वो आगे चल रहा था एक लापरवाह चाल से, लेकिन औरत के लिए यही हौसला बहुत था। एक आदमी उसके आगे चल रहा था। सड़क देर तक महसूस करती रही औरत के भयभीत पदचापों को और आदमी की मस्त चाल को। फर्क तो था दोनों में, क्यों उसे समझ नहीं आया। प्यारी माएं बेटियों को बनाती हैं निपुण, 56 भोग बनाने में प्यारी माएं बेटियों को सिखाती हैं तहजीब, बोलने उठने बैठने की प्यारी माएं बेटियों को देती हैं सबक सांझ से पहले घर आने का प्यारी माएं बेटियों से करवाती हैं धुलाई सिलाई पिसाई प्यारी माएं बेटियों से ढकवाती हैं तन और मन प्यारी माएं बेटों को क्यों नहीं देती ज्ञान, इज्जत करें बने इंसान। दरवाजा। घर बहुत बड़ा था, लेकिन दरवाजा बहुत छोटा। धूप हवा बारिश सबका आना था मना। घर में रहते थे बस चंद लोग, एकदम अपरिचित, जैसे रेलगाड़ी के किसी डिब्बे में बैठे हों अजनबी। खटखटाया बहुत दरवाजा उसने। भूखी प्यासी थी प्यार की वो, खुला न फिर भी वो बंद दरवाजा। तंग दिल और तंग दरवाजे ऐसे ही तटस्थ रहते हैं, धड़ाक से बंद हो जाते हैं इनके कपाट, मात्र चाहने वालों के दुखों की गंध से। चरणजीत लाल। एपेक्स नॉर्थ कैरोलिना अमेरिका निवासी चरणजीत लाल उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद शहर में पले बड़े और वहीं से बीएससी की। इस शहर में मशहूर शायर जिगर मुरादाबादी का जन्म होने के कारण उर्दू की शेरो शायरी और मुशायरों का खूब प्रचलन था। चरणजीत लाल को भी शेरो शायरी का शौक पैदा हो गया और उसको पूर्ण रूपेण समझने के लिए उन्होंने उर्दू भाषा का ज्ञान प्राप्त किया। हिंदी और संस्कृत का वातावरण तो उत्तर प्रदेश में सर्वदा विद्यमान था। इसी कारण चरणजी को हिंदी कविताएं एवं उर्दू की शायरी लिखने में रुचि उत्पन्न हो गई। रुड़की यूनिवर्सिटी से मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग की बैचलर्स व इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस बैंगलोर से मास्टर्स की डिग्री प्राप्त की। 2 साल मैसूर यूनिवर्सिटी में इंजीनियरिंग पढ़ाने के बाद यूएसए के ओहायो स्टेट यूनिवर्सिटी कोलंबस में रिसर्च की और मेटलर्जी में मास्टर्स की डिग्री प्राप्त कर यहीं बस गए। कई पत्रिकाओं में रचनाएं प्रकाशित। प्यार जताना अलग बात है, प्यार निभाए तो मैं जानू। हिम शिखरों से आकर गंगा उत्तंग सागर में मिलती है, उजड़े सूखे मरु क्षेत्रों की तृषा बुझाए तो मैं जानू। प्यार जताना अलग बात है, निश्चल सागर के ऊर पर तो हर कोई नैया खे लेता है। भीषण झंझावातों में कोई साहिल पाए तो मैं जानू। प्यार जताना अलग बात है। पुष्पहार पहनाकर प्रेमी प्रणय पाश में बंध जाते हैं, कंटक को सीने से लगाकर पीर छुपाए तो मैं जानू। प्यार जताना अलग बात है। प्यासी सीपी जल तट बैठी मेघ निहारे आस लगाए, स्वाति नक्षत्र की जल कणिका मुख में गिराए तो मैं जानू। प्यार जताना अलग बात है। सवात्म सुखों हेतु हरि मंदिर में घी की बाती जो भक्त जलाए, शलभ सा जलकर दीप शिखा की ज्योति बढ़ाए तो मैं जानू। प्यार जताना अलग बात है। व्यथित चकोरी शून्य दृगों से अंबर में ताका करती है, दूर गगन में उड़कर कोई चंदा लाए तो मैं जानू।
प्यार जताना अलग बात है। सजर संवर प्रिय लक्ष्मी माता धनिक गृहों की शोभा बढ़ाए, बैठ के भूखे श्रमिक के आंगन चूल्हा जलाए। तो मैं जानू प्यार जताना अलग बात है, प्यार निभाए तो मैं जानू। लो एक सांझ और ढल गई, लो एक सांझ और ढल गई, प्यासे नैना पंथ निहारे, आस के पंछी उड़ उड़ हारे। ज्योति जलाई जो राह में तेरे, शलभ जलकर स्वयं जल गई। लो एक सांझ और ढल गई। झूठी आस दिला दिल तोड़ा, भंवर चक्र के केंद्र में छोड़ा। व्यथित हृदय के वक्ष स्थल पर एक कटारी तीक्ष्ण चल गई। लो एक सांझ और ढल गई। सपने संजोए निकले झूठे, स्वर लहरी से राग भी रूठे। मन तंत्री के तार तोड़कर विरह वेदना अंक में पल गई। लो एक सांझ और ढल गई। पास बुलाने को डगर बताई, झुलसे पांव में फटी बवाई। शुष्क अधर रहे रेत की राहों में, मृग तृष्णा बन हम को छल गई। लो एक सांझ और ढल गई। तूने तो तन तन तीर चलाया, जग ने भी जम जम जिया जलाया। प्रेम यज्ञ के हवन कुंड में आहत मन की आहुति डल गई। लो एक सांझ और ढल गई। एक ही पल पलक क्या झपकी, झकझोरे गए सदियों से संजोए सुनहरे सपने। एक ही पल घटाएं क्या उमड़ी, बादल क्या फटे, चिरमिरा उठे चीर संचित यादों के अटूट बांध। एक ही पल बिजली क्या कौंधी, झुलस गया भावनाओं के तिनकों से बना प्यारा घरौंदा। एक ही पल पथराई आंखों से अश्रु कण क्या टपके, खुल गया एक एक कर जीवन के उपन्यास का हर पन्ना। बस एक ही पल के तुम्हारे पारसमणि स्पर्श ने परिवर्तित कर दी जीवन की परिभाषा, बदल कर रख दिया कुंठित जीवन का हर दृष्टिकोण। बस उसी एक पल ने पुनः स्वीकार किए जीवन के स्वर्णिम सपने, पुनः संजोया जीवन की बिखरी यादों को पुनः सजाया। वो झुलसा आशियाना स्पष्टीकरण किया, जीवन का वास्तविक अर्थ थमसा गया है। जीवन का वही एक पल जी रहा हूं, वही एक पल जीता रहूंगा। वही एक पल, वही मधुर पल, वही सुहाना पल जीता रहूंगा तुम्हारे साथ, केवल तुम्हारे साथ, सर्वदा तुम्हारे ही साथ जीता रहूंगा। वही एक पल तुम्हारे पारसमणि स्पर्श का, वही एक पल। अतृप्त प्यास। सूने दृगों में अतृप्त प्यास लिए बैठा हूं निर्जन वन में। भावनाओं के घेरों को बींध जाती हैं अविरत आशाएं। टूटे डैने फड़फड़ाती हैं कल्पनाएं। क्षितिज के पार से आता है एक किरण पुंज, ओझल हो जाता है बादलों के जमघट में। शायद कोई तीव्र पवन अतुल वेग से विदीर्ण कर छितरा दे तम गर्भित श्यामल जलजों को। ज्योति कलश की स्वर्णिम आभा सतरंगी रथ पर सवार हो, मनमानस में ओत प्रोत हो, पुष्पित कर दे ऊर कलिका को, सुरभित कर दे निर्जन वन को। गजल। उजाले के मुहाफिज हैं तिमीर से लड़ रहे दीपक, इलाही नूर का दिलकश नजारा बन गए दीपक। वो काशी में प्रकाशित है और काबे में भी है रोशन, धर्मनिरपेक्षता का एक उदाहरण है बने दीपक। वबा कोविड की क्या बरपी, कई अपने यहां बिछुड़े, कतारें बनके जन्नत में है स्वागत में जले दीपक। खुदा ए पाक ए मुश्किल कुशा परमेश्वर मालिक, सवाली बन के रहमत की दुआएं मांगते दीपक।
चरागे लौ से रोशन हो उठी हर एक सू देखो, हर एक दिल में नशा तो ऐश है भरने लगे दीपक। महामारी में कोविड की जिन्होंने अपने हैं खोए, उन्हीं तारीक आंखों को मुनव्वर कर रहे दीपक। चरागा दिल के महलों में चरण होने दो अब हर सू, नजर जिस ओर भी जाए उधर जलता दिखे दीपक। गीत सुनहरी याद। उनकी सुनहरी याद को सहला रहे हैं हम, ख्वाबों का चांद और भी चमका रहे हैं हम। उनकी निगाहें मस्त से मखमूर क्या हुए, मंजिल किधर है और किधर जा रहे हैं हम। ख्वाबों का चांद और भी चमका रहे हैं हम। गूंजे थे उनके नगमे जो बज़्मे निशात में, तन्हाइयों में आज भी दोहरा रहे हैं हम। ख्वाबों का चांद और भी चमका रहे हैं हम। जुल्फों के पेचो खम में उलझे कुछ इस कदर, सावन की बदलियों को भी सुलझा रहे हैं हम। ख्वाबों का चांद और भी चमका रहे हैं हम। अंगड़ाइयां ले शब में सितारे करें सलाम, उन मरमरी बाहों पे मरे जा रहे हैं हम। ख्वाबों का चांद और भी चमका रहे हैं हम। दाखिल हुए हैं दिल में वो दस्तक दिए बगैर, वल्लाह कमाल है ये कहे जा रहे हैं हम। ख्वाबों का चांद और भी चमका रहे हैं हम। उनकी सुनहरी याद को सहला रहे हैं हम। ख्वाबों का चांद और भी चमका रहे हैं हम। अमृत वधवा। कैरी, नॉर्थ कैरोलिना, अमेरिका निवासी अमृत वधवा का जन्म दिल्ली में हुआ। वहीं शिक्षा ग्रहण की। सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। अमृत जी जीवन को एक खोज समझते हैं और दूसरे लोगों की तरह स्वयं को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। जीवन के उद्देश्य को पाने का निरंतर प्रयास जारी है। विभोम स्वर पत्रिका के अतिरिक्त कई पत्रिकाओं में रचनाएं प्रकाशित हो चुकी हैं। ब्लॉग भी लिखते हैं। हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में लेखन जारी है। अमृत जी की अंग्रेजी में लिखी कहानियां काफी सराही गई हैं। लेखन के अतिरिक्त फोटोग्राफी का शौक है। मां धरती से क्यों छल करे। उजले बर्फ से लिपटे क्षितिज से बातें करते पर्वत, ऊंचे ऊंचे हरे भरे गगनचुंबी आकाश को छूते वृक्ष, पीली पीली सरसों के फूलों से सजे हुए खेत, बसंत ऋतु में वे प्यारे न्यारे से कोपल, शरद में नारंगी लाल पीले पत्तों का अलंकार, यही तो है ऊपर वाले का सबसे सुंदर उपहार। कहीं जंगल, कहीं खेत, कहीं समुद्र, कहीं रेत, कहीं ठहरे हुए तालाब, कहीं चंचल सी नदियां, कहीं झूमते हुए झरने, कहीं कोलाहल करता दरिया। ठंडी ठंडी ओस की सेज पर पंछी यहां चहकें, खुशबू भरे रंग बिरंगे फूल यहां पर महकें। सूरज की किरणें यहां रोज सजाती एक नया त्योहार, बिखरी हुई चांद की चांदनी एक महबूबा का प्यार। यही तो है ऊपर वाले का सबसे सुंदर उपहार। समुद्र की नीली हरी लहरों में बह जाए मेरा तन, खूबसूरत वादियों की ठंडी हवाएं मोह ले मेरा मन। घनस्याह अंबर में टिमटिमाते हुए जगमग जगमग तारे, छांव में जिनकी बैठकर बातें करते रात गुजरे। इस धरती के गोद में हल चलाकर हम पाते दाना पानी,
सेहती बोझ हम सबका है, फिर भी सबसे बड़ी दानी। इस भूमि पर बसता हम सबका हंसता हुआ संसार, यही तो है ऊपर वाले का सबसे सुंदर उपहार। मां से बढ़कर धरती है, इससे न करे कोई इनकार, लेकिन हे मानव, क्यों न करे इसका तू सत्कार। उद्योगों के प्रदूषण ने पिघला दिया उस बर्फ को, पत्थर की बड़ी बड़ी इमारतों ने छीन लिया उन पेड़ों को, सरसों के फूलों पर पड़ गए कचरे के ढेर, प्लास्टिक से भरे समंदर को हो गया हमसे बैर। तीव्र ग्रीष्म और जाड़े में खो गए शरद और बसंत, मंदिर मस्जिद बनकर रह गए पत्थर के अब स्तंभ। नीला नीला दिखने वाला धुंधला हुआ आसमान अपनी प्यारी मां को पीड़ा दे, कैसा खुदगर्ज हुआ इंसान। पैसे और दौलत के खेल में मां का नहीं तो बच्चों की सोच, मां की नहीं तो बच्चों की सोच। ये इमारतें, ये मोटरें, ये पैसा काम न आएगा, धीरे धीरे कम होता जब पानी खत्म हो जाएगा। सूरज ज्वाला उगलेगा, हर मंजर ध्वंस हो जाएगा, न पूजा न जाप न तप न अमृत काम आएगा। अब थोड़ी सी तो बरकत कर ले, तभी वंश बचा पाएगा। उन्नति के दौर में रख ले वातावरण का भी थोड़ा सा ख्याल, घर परिवार के साथ साथ कर ले सृष्टि से भी प्यार। इस नई सोच नई शैली से जीवन सफल हो पाएगा। इस धरती की कदर कर, अपने वंश से दुआ पाएगा। अर्धविराम। दोस्तों के साथ मिलकर कह कहे लगाना, वो हंसना वो ठहाके लगाना, भूला हुआ हो जैसे एक फसाना। थिरकते हुए पैरों पर रातों की जवानी, कभी मस्ती कभी शोखियों की रवानी, बन गई अब एक किताब की कहानी। हंसते खिलखिलाते सुंदर से चेहरे, चांदी सी छवि रंग सुनहरे, पड़ गए उन पर नकाबों के पहरे। वो शादी के मंडप को सजाना, गीत गाना, हंसकर गले लगाना, लगता है अब एक रिवाज पुराना। बाजारों दुकानों से नए नए वस्त्र लाना, कभी गली में कभी रेस्टोरेंट में खाना खाना। कहां खो गए वे दिन कोई नहीं जानता। सिनेमा घर में चलते हुए चलचित्र देखते थे हम सब मिलकर मित्र, आजकल सब हो गए कहीं तितर बितर। गुरुद्वारे में सजी हुई संगत का साथ, सिर पर आशीर्वाद देता बड़ों का हाथ, बन गई वो मुश्किल सी मिलती सौगात। मेलों महफिलों का रंग कहीं खो गया, सांसों पर जैसे गहरा कोहरा सा छा गया। जीवन की राह पर जैसे अर्धविराम आ गया। इस अर्धविराम ने जीवन को नई राह दिखाई। जो पास है उसका मोल करो, ये बात सिखाई। बसंत ऋतु की ठंडी ठंडी हवा, गाते हुए पंछियों के गीत, बारिश का अमृत जैसा पानी, बन गई मेरी हर शाम सुहानी। खुले नीले आसमान में अंगड़ाई लेता बादल, खिलती हुई कलियों से जागती आशा, खिले हुए फूलों की सुंदर मुस्कान, अनमोल प्रकृति में बस गई मेरी जान। उगते सूरज का सुनहरा उजाला, बहते हुए झरने का गीत, बहते हुए झरने का संगीत, हरे भरे पेड़ों की मीठी छांव, घर में ही बन गया मेरा सुंदर गांव।
क्या विदेश, क्या देश, क्या शहर, क्या नगर, इस गांव से संभव हर खुशी, इस गांव से बढ़कर अब कोई नहीं खुशी। अंतिम सच्चाई। ये जीवन एक सराय है, तू यहां एक यात्री है। यात्रा का अंत हो जाएगा, बस यही एक सच्चाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। तू धूल से आया है, धूल में मिल जाएगा। किस बात का घमंड करे, 2 गज जमीन ही पाएगा। इस आने जाने के खेल में जिंदगी एक छलावा है, चेहरा एक परछाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। तू सोने के महल बना ले, सोना मिट्टी हो जाएगा। हीरों की तराश काम न आएगी, एक चिंगारी से ध्वस्त हो जाएगा। ये धन एक माया है, ये दौलत सदा पराई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। एक शून्य से शुरू हुआ, एक शून्य में खत्म हो जाएगा। दशमलव के पहले शून्य गिन ले, पर सांसें न गिन पाएगा। जीवन के इस समीकरण में तेरी हार निश्चित है, बस यही एक कठिनाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। तू दोस्त बना ले, रिश्ते बना ले, कोई साथ ना आएगा। अकेला ही तू आया है, अकेला ही चला जाएगा। दुनिया की इस भीड़ में हर दोस्त छूट जाएगा, हर रिश्ता टूट जाएगा। तेरे साथ सिर्फ तेरी तन्हाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। हवन कर ले, अमृत चख ले, ये चक्र न रोक पाएगा। जो संसार में आया है वापस तो जाएगा। बस यही सृष्टि की ऊंचाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। इस दुनिया के झूठ से उस दुनिया का सच मीठा हो, इस मोह माया को छोड़ने से वो मन कभी अशांत न हो। इन बंधनों के कट जाने से एक ऊंची लंबी उड़ान हो। इस आत्मा की मुक्ति से शायद प्रभु का मिलाप हो। ये मेरे विश्वास की गहराई है, बस ये भी एक सच्चाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। गंगा और जीवन। गंगोत्री में आंखें खोली, महासागर में जा सो गई। चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। शिव के पावन चरणों से निकली, शुद्ध पवित्र अबोध शिशु सी। पर्वतों को चीर मार्ग बनाती, भोली मुस्कान से अमृत पिलाती। तेज गति से आगे बढ़ती, बोले मीठी वाणी। चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। अलकनंदा मंदा को साथ मिलाती, अपार सुंदर देवी के वरदान सी। सुखी फसलों की भूख मिटाती, थके प्यासों की प्यास बुझाती। इठलाती बढ़ती जैसे हो एक रानी। चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। बस्ती गांव नगरों से गुजरती, हरे भरे जंगल से निकलती। कांटों कंकड़ों को ये सहती, झरने फूलों से ये मिलती। इसके साथ हर शाम सुहानी। चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। आंचल में सबके दर्द ये लेती, अंत तक सबको खुशियां देती। दो किनारे इसके सुख और दुख, फिर भी रुके न इसका रुख। है ये मानव जात की कल्याणी। चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। गंगा हमें सीख सिखाती,
रुकना नहीं हमें बताती, कभी पतझड़ कभी ऋतु बहार, इसमें ही प्रकृति का सार। धूप छांव है आनी जानी, चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। अमृत से भरी गंगा को मेरा शत शत सत्कार, जीवन रूपी गंगा को मेरा प्यार भरा नमस्कार। क्या मैं सच में जीत गया? मेरे देश के बाशिंदों, दुश्मन घुटने टेक चुका है, आज खुशी का मौका है, पर एक सवाल कर रहा हूं, क्या मैं सच में जीत गया हूं? वो ब्लैकआउट की रातों में सायरन की आवाज दिल को चीर देती थी, कहीं रोशनी की किरण न दिख जाए, मां आखिरी दीपक भी बंद कर देती थी। उन रातों की यादों से मैं हर क्षण सहम गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं? सुबह से मां की आंख दरवाजे पर लग जाती थी, कोई एक खबर तो आए, बस यही प्रार्थना करती थी। उसकी बेबस आंखें याद कर जीवन से बेबस हो गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं? उड़ते पंछी की आवाज से डर खाइयों में छिप जाता था, कहीं कोई बम न गिर जाए, यही सोच कांप जाता था। अपनी आवाज मध्यम करते करते खुलकर हंसना भूल गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं? सीमा से जो दोस्त न लौटे, कोई भी उनको ढूंढ न पाए, क्या अब भी उनकी सांस है चलती, कोई तो उनकी खबर बताए। उनकी तलाश करते करते खुद के रास्ते भूल गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं? जो लौटे वो भी हंस न पाए, कोई हाथ कोई पैर गंवा कर आए। मेरे जीवन की रक्षा करते करते अपने जीवन भर के दुख साथ ले आए। उनके दुख को सोच सोच अपने सब सुख भूल गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं? वो मां की चित्कार, वो बहन के आंसू, वो बुझे हुए दिल, वो बंद होती सांसें, वो जले हुए चेहरे, वो जलते हुए घर, वो शमशान सा बना मेरा शहर। उस मंजर को भूलते भूलते मैं खुद को भूल गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं? मेरे देश के बाशिंदों, क्या मैं सच में जीत गया हूं? होली, उस बसंत बहार ऋतु के मजे में, पहले प्यार की पहली होली के नशे में, खुली आंखों से देखे ख्वाब सच करने का दिन था। दिल की पतंग को उसकी प्रीत डोर में बांध, बरसों से सीने में दबी बात कहने का दिन था। सुबह सवेरे आंख खुलते ही ढेर सारा रंग ले, दिल के हर कोने में हजारों अरमान बसाए। हर सांस हर धड़कन में उसका नाम सजाए। उसको रंग लगाने, होली की सौगात पाने, बेकरार सा बेसब्री से घर से निकल गया। रूठे हुए संगी साथियों के गिले शिकवे मिटाकर, बहन को टीका, भाई को गले लगाकर, मां से अपने दोस्तों से मिलने का बहाना बनाकर, पर दोस्तों से नजर बचा दुनिया से छुपते छिपाते। आंधी सा भागता उसके दरवाजे पर पहुंच गया। छोटे बड़े भाई बहन माता पिता सबसे बतियाती, तेज हवा के झोंके में बालों को दुपट्टे से संभालती, कुछ अपनी ही धुन में धीरे धीरे से गुनगुनाती। मधुर संगीत के लय पर जवानी से थिरकती, गंगोत्री से निकली चंचल झरने की रवानी। अप्सरासी मनमोहिनी सूरत में वो एक प्रेम कहानी। सोचा था हजारों रंगों से उसको पूरा रंग दूंगा,
पानी से भरी हुई पिचकारी से चोली को भिगो दूंगा। उड़ती हुई सफेद चुनरी में सूफी रंग भर दूंगा। गुलाल से उसके गालों को गुलाबी कर दूंगा। लेकिन नजर मिलते ही बस मैं देखता रह गया। उससे कहने की सारी बातें, सारी कविताएं भूल गया। बस एक बुत बना उसको निहारता ही रह गया। एक उम्मीद से गुलाल को दोनों हाथों में लिया। उसके गुलाबी गालों के आगे वो मामूली सा लगा। आसमान जैसे नीले रंग को हथेलियों में भरा। उसकी गहरी नीली आंखों के आगे धुंधला सा लगा। लाल रंग की रंगत उसके होठों के आगे फीकी पड़ गई। लहरों जैसी चाल देख मेरी नजर बस वहीं टिकी रह गई। बस उस पल उसने दोनों हाथों से गुलाल मुझ पर फेंका। बस उस पल उसने धीमे से मुस्कुराकर मुझे देखा। गुलाल से नहीं, बस उस नजर से प्यार के रंग ले आया। ब्रिज की होली न सही, एक राधा का कृष्ण बन आया। होली के इंद्रधनुषी रंगों से जीवन के पक्के रंग ले आया। एक होली का वादा था, जन्म जन्म की होली का वादा ले आया। बस उस होली अमृत की मंजिल पर उसका नाम लिख आया।